बहुत सुंदर, क्या बात है। बहुत सुंदर वकील साहब। पूरा दिखाना पड़ेगा। बहुत जल भरा हो यहाँ पे। बहुत जल भरा हो यहाँ पे। बेटा आप जो हाथ देख रहे हो, सुबह बारिश हो रही है, क्या कहेंगे? और लग रहा है कुछ नहीं कहेंगे, मतलब बारिश मतलब गर्मी बहुत कम हुई है, इस वजह से मौसम भी अच्छा है। मतलब चेहरे खुशी आज बहुत खुशी है। मार्केट नहीं बेटा, कहाँ रहती हैं आप? बांदा, जमालपुर, बांदा जिला। बेटा सुबह बारिश हो रही है, कैसे लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, मौसम ठंडा ठंडा सा लग रहा है और गर्मी भी बहुत